मैं आप लोगों में एक ऐसा पावरफुल वीडियो लेकर आया हूँ जो बच्चों के लिए बहुत ही पावरफुल और बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। यदि आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें और वीडियो को बेकार ही स्किप हुए देखें ताकि मेरे चैनल की कोई भी बातें आप लोगों से मिस ना हो। अब हम चलते हैं वीडियो की तरफ। मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ कि जो इस समय का मौसम चल रहा है, यानी कि जो इस समय का सीज़न चल रहा है, इस टाइम पे बच्चों को सर्दी जुकाम दस्त इन सब चीज़ों का काफ़ी सामना करना पड़ रहा है। और बट हमें इन सब चीज़ों से बचने के लिए, यानी कि मैं यह वीडियो 6 महीने नीचे के बच्चों के लिए बना रहा हूँ, जो 1 महीने से लगा के 6 महीने के अंदर के बच्चे हैं, उनके लिए आप बहुत ही पावरफुल और इम्पोर्टेंट होने वाला है। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगेगा तो एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर इस वीडियो में लिख दीजिएगा ताकि मेरे को पता चल सके तो कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा, और बट आपको अच्छा नहीं लगा वो भी लिख दीजिएगा। यदि आपको जो प्रोडक्ट मैं लेकर आया हूँ इससे रिस्पांस नहीं मिल रहा है उसके बारे में आप कमेंट ज़रूर करिएगा और लाइक करना भी ना भूलें। चलते हैं वीडियो की तरफ। मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि जो इस समय का मौसम, यानी कि सर्दी जुकाम और दस्त, इस सब मौसम जो चल रहा है, यह बहुत ही घातक मौसम चल रहा है, क्योंकि इस प्रेजेंट टाइम में मौसम का चेंजिंग में कभी सर्दी कभी जाड़ा, कभी बुखार, कभी मलेरिया, कभी दस्त, इन सब चीज़ों का बच्चों को सामना करना पड़ जा रहा है। इसमें आप बिल्कुल ना घबराएं और अपने नज़दीकी चिकित्सालय यानी अपनी किसी अच्छे से डॉक्टर को जाके बच्चे का इलाज करवाएं। यदि आपके यहाँ अच्छे डॉक्टर उपलब्ध नहीं हैं तो यह वीडियो देखिए, और इस वीडियो में जो प्रोडक्ट बता रहा हूँ वह प्रोडक्ट आपको जाके मेडिकल शॉप पे ख़रीद लें, वहीं अपने बच्चे का डोज पूछ लें। मैं इस वीडियो में प्रोडक्ट लेकर आ रहा हूँ, बहुत बेटर प्रोडक्ट है और बहुत ही पावरफुल प्रोडक्ट है। मैं इस वीडियो में मैं साल्विन कोल्ड, यानी 6 महीने के नीचे बच्चे, यानी 1 से 6 महीने जो नीचे बच्चे होते हैं, साल्विन कोल्ड सिरप का सेवन, यदि आपका 3 महीने का बच्चा है तो एक भर के निपुल, और यदि 3 टाइम ले सुबह दोपहर, यानी कि यदि आप यह ड्राफ्ट ले रहे हैं जैसे पैरास्टामॉल 125 mg और हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरामीन, यानी कि में 3-4 प्रोडक्ट ऐसे हैं कि कई फार्मूलों से मिलकर बना जो साल्विन कोल्ड है, यह हर एक मेडिकल शॉप पे अवेलेबल है और 64 यानी कि 64 पेज का मिलता है। बट यदि आपके बच्चों को बुखार तगड़ा आ रहा हो और सर्दी भी हो तो उसमें आप T98 यानी मैनकाइंड कंपनी का T98 ड्रॉप आती है, उन सब चीज़ों में यह यानी कि पैरासीटामॉल इसमें मैनकाइंड कंपनी का है, बहुत ही पावरफुल है, इसका भी सेवन कर सकते हैं। यदि आपके बच्चों को ज़्यादा सर्दी जुकाम आ रहा है तो इन सिरप को ला करके एक अच्छे डॉक्टर की सलाह से बच्चे को डोज दें ताकि उसे कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो और कोई प्रॉब्लम यानी कोई परेशानी का सामना ना करना पड़े। और साथ में इस टाइम पे बच्चों के पेट में दर्द यानी कि पेट में कब्ज बन जाना, उनके लिए भी क्या करना चाहिए हमें, यानी कि अब दस्त आ रही है, चलते हैं, क्योंकि अब यदि बच्चों को दस्त आ रही है, आपने दवा ला के दी, अचानक दस्त रुक गई, उस टाइम पे बच्चा रो रहा है, क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है बच्चे में। उसमें मेन प्रॉब्लम आ जाती है टट्टी अचानक रुकने से बच्चे के पेट में मरोड़ यानी कि गैस बन जाती है। उस प्रेजेंट टाइम पे हमें क्या करना चाहिए, हमें ज़्यादा घबराने की कोई बात नहीं, हमें तुरंत डॉक्टर की सलाह लें। यदि कोई डॉक्टर नहीं मिल रहा है तो आप अरिस्टो कंपनी का अरिस्टोजाइम ड्रॉप आती है, अरिस्टो कंपनी की अरिस्टोजाइम ड्रॉप आती है, उसे ला करके, यानी कि अरिस्टो कंपनी की अरिस्टोजाइम ड्रॉप आती है, इसे आप ला करके तुरंत बच्चे को जिस हिसाब से बच्चा, यानी कि 3 महीने का है तो आधा निपुल यानी कि 3 बूंद, यदि 4 महीने का है तो 4 बूंद, यदि 6 महीने तक पूरा होगा तो भर के निपुल यानी कि भर के निपुल एक दें। और साथ में यदि पेट ज़्यादा दर्द कर रहा है बच्चे का तो उसमें आप मेप्टाल स्पास यानी कि मेप्टाल स्पास ड्रॉप का भी सेवन कर सकते हैं। यदि आप अरिस्टोजाइम ड्रॉप का सेवन करेंगे तो मेप्टाल का नहीं करना है, यदि मेप्टाल का आप करेंगे तो अरिस्टोजाइम का नहीं करना है। और इससे ये सब ड्रॉप यदि जब चला रहे हैं तो उसमें आप ना साल्विन कोल्ड यूज कर सकते हैं, पैरास्टामॉल यूज कर सकते हैं, लेकिन साल्विन कोल्ड कभी यूज ना करें, क्योंकि यदि साल्विन कोल्ड आप यूज कर रहे हैं तो आप बच्चे का डोज ज़्यादा हो जाएगा और बच्चे को कोई साइड इफ़ेक्ट भी होने का डर रहेगा। यदि आप कोई सी भी मेडिसिन यूज कर रहे हैं तो आप एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लीजिएगा ताकि आपको कोई दिक्कत और कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो और बच्चे को कोई परेशानी ना हो। साथ में यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें और लाइक करना ना भूलें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर लिख दें ताकि आपको वीडियो अच्छा लगा है या नहीं लगा है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट करें, और अदर कोई प्रॉब्लम है तो मेरे कमेंट में ज़रूर लिखें अपनी प्रॉब्लम, आपकी समस्या का समाधान ज़रूर किया जाएगा।